पिछले काफी दिनों से मेरी तबीयत काफी डाउन जा रही थी, खाने पीने को भी दिल नहीं कर रहा था। मैंने बनाया अपने लिए टमाटो सूप। सबसे पहले मैंने इस पानी को तेज गर्म होने के लिए रख दिया, अच्छी तरह से बॉयल आने के बाद मैंने इसको हटाकर साइड पे किया और पाउच एक निकाल लिया टमाटो सूप का। अब इसको कप में डाल दिया। आई कांट बिलीव इट कि ये इतनी जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा। ज्यादा कुछ करने का नहीं है, बस इसके 3 स्टेप्स को फॉलो करना है। सबसे पहले पाउच को ओपन करना और इसको कप में डाल देना और इसके अंदर काफी सारे हर्ब्स हैं। उसके बाद इसके अंदर हमने डालना है तेज गर्म वाला पानी और बस इसको मिक्स करके पी लेना है। अब इतनी अच्छी मैंने बात आपके साथ शेयर करी है, तो आपने भी एक काम करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना है, जो कि आप नहीं करती हो। इसलिए मैंने इतनी सारी वीडियोस बना रही हूँ और देखो मेरी अभी तक कोई वीडियो वायरल नहीं हो रही हो, जिसका मुझे बहुत ज्यादा दुख है। और मेरा दुख इतना ज्यादा बढ़ गया कि आपको एहसास नहीं हो रहा है। मेरा टमाटर सूप हो गया था तैयार। चलो मैं इसको टेस्ट करके आपको बताती हूँ कि आप इसको पी सकते हो या नहीं। तो चलो आप वेट करो, शेफ जरा आपको ट्राई करके बताते हैं। आप ट्राई कर सकते हो, काफी अच्छा है। बाय बाय।